तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो फिर से तुम्हारा भाई लेके आ चुका है न्यू क्रेजी प्रैंक दोस्तों। तो आज प्रैंक होने वाला दोस्तों, पादने वाला दोस्तों। एक बॉक्स है दोस्तों, 100-200 का मिल जाएगा आपको कहीं पे भी। इसको हम जेब में रखेंगे दोस्तों, लोगों के पास में जाके पादने वाले और देखते हैं लोगों का रिएक्शन क्या आता है। तो यहाँ तक बने रहना और तुम्हारे भाई को सपोर्ट बनाए रखना। तो चलो चलते हैं। कैसा आदमी होता क्या मालूम थे। तो फाइनली दोस्तों अपना ब्लॉग हो चुका है शूट, और मेरे दोनों दोस्त यहाँ पे बोर तोड़ रहे हैं खाने के लिए, भूखे हैं सुबह से। तो इनको 10-20 रुपये दोस्तों फ़ोन पे कर देना। क्या रे तुम्हारा वो फ़ोन पे नंबर बता दो, स्कैनर बता दो, पैसे डाल देंगे तुम्हें। इसको नहीं मालूम तो खुद को नहीं मालूम बोलते। और दोस्तों पादने वाला प्रैंक अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और एक प्यारा सा कमेंट कर लेना।
और दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं फिर, और नेक्स्ट प्रैंक अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो आप कमेंट में बता देना है प्रैंक अच्छा बना या नहीं बना। तो दोस्तों तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट प्रैंक में। चलो टाटा बाय बाय।